हेलो फ्रेंड्स, क्रैक यूपीएससी सीएससी जीएस विद इंडिया लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म एंड गेट प्लस सब्सक्रिप्शन एंड एक्सेस अनलिमिटेड लाइव एंड रिकॉर्डेड कोर्सेज फॉर इंडिया बेस्ट एजुकेशन. व्हाट यू विल गेट डेली लाइव क्लासेस, यू विल गेट लाइव टेस्ट क्विजेस, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज यू विल फाइंड ओवर हियर एंड अनलिमिटेड एक्सेस यू कैन ऑल्सो फाइंड ओवर हियर. दीज आर द एडवांटेजेस यू कैन फाइंड ओवर हियर. ये आपको एडवांटेज यहां पर मिलेंगे. डाउनलोड अन अकेडमी लर्निंग एप एंड अबाउट मी, दिस इज डॉक्टर एसएम आजाद, एमए एमफिल, रिसर्च वर्क एमयू जेएनयू दिल्ली, एडुकेटिंग मेंटरिंग सिविल सर्विसेज एक्सपीरियंस ओवर 10 इयर्स एंड आई टीच यूपीएससी सीएससी यूजीसी नेट एंड माई टेलीग्राम चैनल इज ऑल्सो रिफ्लेक्टेड बिफोर यू. And prepare with 100 plus top educators, Sudarshan Gujar, Murnal Patel, Prakash Kumar, Mudit Gupta, Roman Saini, Ayush Sanghi. Comprehensive syllabus is also reflecting before you. UPSC 15,519. UPSC aspirants are also with you. And UPSC CSE subscription is also available for you. This plus and iconic course is also available for you. And 1 month, it is 9,000 rupees. And 3 month, 22,500. 6 month, this one amount, 49,500. And 72,000 and 90,000 only. And after getting discount, you can find 8,100. 8,100, you will find then 20,250. Then 36,450. Seedha ye bach raha hai aapko, 40,500. And here again, you will be 12 month ke liye. 44,550 है और यहाँ क्या देखते हैं 49,500 है. देन 12 मंथ के लिए क्या देखते हैं 64,800 रुपीज एंड 36 मंथ 81,000 रुपीज एंड आफ्टर यूजिंग एजेडी आजाद यू विल गेट 10% डिस्काउंट डायरेक्टली ओवर हियर. नाउ यूपीएससी सीएससी सब्सक्रिप्शन 12 मंथ इट इज 69,500. Then 24 month it is 1,07,000. Then 36 month 1,41,000 you can find over there. Then again 62,550, 96,300, 1,26,000 rupees. And after getting using AZAD Azad, you will get 10% discount over there. UPSC optional subscription you can find over here 5,000 rupees, then 22,500 rupees, then 27,500 rupees, 40,000, then 50,000 you will get over here. आगे क्या देखते हैं 1 month it is 4,500 rupees, then 20,250, then 24,750, then 36,000 rupees, and overall 45,000 after using AZAD Azad, again you will get discount over there. And New Year resolution is also before you, UPSC CSE pathway to crack CSE exam, and you will get 6 month, you will find 1 month, 1 year, then 2 years program is also available with you. UPSC GS plus optional combo is also available for you. And another important thing is that Unacademy plus iconic courses is also available. 12 month it is 88,000 rupees. 24 month it is what? 1,31,000. Monthly 5,480. And 36 month it is 4,664. And overall you will get 1,67,022 rupees. These are the advantages you have. And for 12 month UPSC GS, UPSC optional, it is 70,103 rupees. Then 24 month, it is 99,680. You will find over here. Then again, 36 month, it is 1,21,200 rupees. These are the facility you can avail over here. Iconic process hike is coming soon. Join over there. The topic today I am going to discuss about that. Buddhism, I have discussed about that. The Jainism, I am going to discuss along with the Mauryan Empire. That is the important thing which I am supposed to discuss today over here. And about that Buddhist Council, the important thing which we are unfinished part of that is going to be discussed about that. So this is part which is very much important for the Buddhist part of that, and we should have to remember over that. So kya dekhte hain ki first Buddhist Council was held in 483 BC. This is what we can Rajgrih and Ajatshatru Mahakashyap was the major rule, you can say. So who
who the place was Rajgrih, आपको याद रखना है. और रूलर कौन थे? That was Ajatasatru, who presided Mahakashyap. Mahakashyap presided this meeting over here. तो UPSC की पॉसिबिलिटी नजर आती है कि इसमें से सवाल पूछे जा सकते हैं. And held soon after the death of Buddha. बुद्ध के मरने के बाद सबसे पहली बार ये सभा जो है राजगृह में बुलाई गई थी. It was this council that the Buddha teaching we are divided into three categories. Buddha की teaching three category में बच जाती है और इसको हम लोग कहते हैं पितक. पितक का मतलब क्या होता है? Baskets. And what is that? The conditions is that it is what? Vinay Pitak की बात करते हैं, then Sut Pitak की बात करते हैं, and then it is known as Abhidham Pitak. So these are the three Pitak came to the prominence during the time of first Buddhist council. It was 483 BC. This is important thing developed. The Buddhist time 383 BC and the places was what? Second Buddhist council क्या हुआ था? इसी में प्लेस क्या था? वैशाली था. रूलर कौन थे? कालाशोक थे. एंड प्रेसाइडेड बाय सबाकामी. दिस थिंग यू शुड हैव टू रिमेंबर ओवर हियर. अब यहाँ का डेवलपमेंट क्या नजर आता है? द ऑब्जेक्टिव वाज टू सेटल द डिबेट ऑफ द, यानी जो उन लोगों में डिबेट था, कंफ्लिक्ट था, दैट वाज सपोज्ड टू बी फर्निश्ड ओवर हियर. नेक्स्ट थिंग, द डिविजन वॉज अस्थावीरवादिन एंड महासंघी का. इन दोनों के बीच में डिविजन हो जाता है. एंड दिस ग्रुप वॉज इंजॉयड कॉल्ड देमसेल्फ एल्डर झेरा पाली. पाली में कहा जाता है. दे फील दैट दे वी आर कीपिंग इन द विल ऑफ द ओरिजिनल स्पिरिट ऑफ बुद्धा टीचिंग. और बुद्धा टीचिंग का ओरिजिनल स्पिरिट वी फाइंड ओवर हियर. व्हाट वी फाइंड ओरिजिनल? द अदर ग्रुप ऑफ दिस ग्रेट कम्युनिटी वॉज महासंघिका. संस्कृत में कहते हैं इंटरप्रिटेड द बुद्धा टीचिंग मोर लिबरली. और इसमें क्या देखते हैं? बुद्ध की टीचिंग पैटर्न को बहुत ही लिबरल तरीके से दिखाया जाता. दिस ग्रुप वुड हैव इवेंचुअली, और आगे जाके थेरावाद जो महायान के नाम से जाना गया है उसमें आगे जाकर के बटा है. तो दिस इज इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हैज टेकन प्लेस. बुद्धिस्ट काउंसिल 250 हुआ है. प्लेस कहाँ था? पाटलिपुत्रा था. और प्रिजाइड किसने किया था? अशोक किया था. और रूलर कौन था? अशोका था. प्रिजाइडेड बाय मंगलिंगा तिस्सा. तिस्सा ने इसको जो है कि नहीं प्रिजाइड किया था. और इसमें जो मेजर डेवलपमेंट होता है, त्रिपिटक को कोडिफाई कर दिया जाता था. दैट इज फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ होता है? कश्मीर में, कनिष्क पीरियड में. एंड इट वॉज प्रिजाइडेड बाई वासुमित्रा. इससे लगातार यूपीएससी में सवाल पूछे गए हैं. और यहीं से बुद्धिज्म बढ़ जाता है महायान में और हिनयान में बढ़ जाता है. दिस इज ओके. नाउ कम टू द पॉइंट ऑफ व्हाट? कम टू द पॉइंट ऑफ जैनिज्म. नाउ कम टू द पॉइंट ऑफ जैनिज्म. जैनिज्म को डिस्कस करने आज का टॉपिक क्या है? जैनिज्म और मौर्यन एज. आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट दैट टू. देयर वर 24 तीर्थंकर. अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन वी फाइंड द रिसोर्सेज. इसके बारे में जो रिसोर्स सोर्स मिलता है इंफॉर्मेशन, वेद पीरियड में सुई सोर्स मिल जाता है. इसमें वेद में डिस्क्रिप्शन, वी फाइंड द डिस्क्रिप्शन दैट ऋषभनाथ का वर्णन क्या देखते हैं? ऋषभ देव या अरिष्टानेमी का वर्णन कहाँ मिलता है? वेदिक टेक्स्ट में. एंड एम्बलम इनका क्या था? बुल था. विष्णु पुराण एंड द भगवत पुराण डिस्क्राइब्स अबाउट द ऋषभ एंड नारायण, है ना, इनकारनेशन ऑफ नारायण. माना यह जाता है कि ऋषभ जो थे किसके थे? नारायण के इनकारनेशन थे. चंदन सर क्लियर नहीं दिख रहा है. वॉट इज दैट? इट इज द प्रॉब्लम विथ स्लाइड. थोड़ा सा उसको ऑब्लिक करके देख लो तो मेरा ख्याल है दिखना चाहिए. इट मे बी टेक्निकल प्रॉब्लम बट आई एम डिस्कसिंग. मैं डिस्कस कर रहा हूं चंदन, नथिंग टू वरी. आई एम डिस्कसिंग इट टू. तो द नेम वॉज वॉट? इट वॉज पार्श्वनाथ. जो तेसरी तीर्थंकर थे ही वॉज कॉल्ड पार्श्वनाथ. एंड महावीर कौन थे? चौथे 24वें तीर्थंकर थे, है ना. एंड द थर्ड वॉज पार्श्वनाथ. उनका इम्ब्लेम क्या था? स्नेक था. पार्श्वनाथ का इम्ब्लेम क्या था? स्नेक था. दिस थिंग यू शुड हैव टू रिमेम्बर. वॉज द सन ऑफ किंग अश्वसेन. ये किसके पुत्र थे? राजा अश्वसेन के पुत्र थे, जो बनारस के रहने वाले थे. ही अबैंडन्ड द थ्रोन एंड लेड द लाइफ ऑफ हर्मिट. उन्होंने घर को त्यागा और जो है कि नहीं हर्मिट की ओर चले गए, संन्यास की अवस्था में चले जाते हैं. एंड सुविध पार्श्वनाथ हिल कहाँ है? पार्श्वनाथ हिल पे पहुंचते हैं, गिरिडीह के निकट झारखंड में. ये चीज हिज फोर मेन व्हाट वी कैन से टीचिंग. इनका जो चार मुख्य टीचिंग था वो क्या था? अहिंसा था. सबसे इंपॉर्टेंट चीज टीचिंग क्या था? अहिंसा था. दूसरा क्या था? सत्य था, नॉन लाइंग. तीसरा क्या था? नॉन स्टीलिंग, चोरी नहीं करना. चौथा क्या था? अप्रगृह, मतलब क्या है? नॉन पोजेशन. तो ये परंपरा चार चल चुकी थी. इफ द क्वेश्चन कम्स टू यू कि जैनिज्म का फाउंडेशन किसने डाला या हु वाज द फाउंडर ऑफ जैनिज्म,
तो आपको टिक आउट करना है महावीरा। लेकिन कहा यह जा सकता है इवोल्यूशन और फाउंडर के रूप में कहा जाता है कि इवोल्यूशन कॉन्सेप्ट कहां से आता है, तब आप उसमें आदिनाथ या अरिस्टोनॉमी का वर्णन आप लोग करेंगे। लेकिन कंडीशंस क्या नजर आता है कि बुद्ध जैनिज्म का नाम महावीर से क्यों जुड़ा है, तो उसका जवाब होगा कि जहां ये जैनिज्म व्हाट वी कहते हैं महावीरा एस्टैब्लिश अ सिस्टम, महावीर ने क्या किया था, एक सिस्टम को एस्टैब्लिश किया, और जब सिस्टम को एस्टैब्लिश किया तो उसमें एक और टर्म जोड़ते हैं, उसको कहा जाता है ब्रह्मचर्य। इट इज कॉल्ड ब्रह्मचर्य, जो चीज को जोड़ा गया, पांचवी चीज को जोड़ा गया ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य का मतलब क्या है कि आप नॉन इंजुरी तभी कर सकते हैं जब आप नॉन स्टेलिंग तभी कर सकते हैं, जब आप सत तभी बोल सकते हैं, और संसार में जो भी चीज आपकी बनी हुई है कोई भी चीज आपकी नहीं है, दैट इज कॉल्ड अपरिग्रह। और ये चार ही चीजों का कंट्रोल तभी हो सकता है व्हेन यू विल कंट्रोल योर नर्व, एंड कंट्रोल ऑफ नर्व इज व्हाट, नर्व इज व्हाट, इट इज ब्रह्मचर्य। और तभी से ही जैनिज्म किसके साथ जुड़ा हुआ है, महावीर के साथ जुड़ा हुआ है। तो दिस इज द इंपॉर्टेंट थिंग यू शुड हैव टू नो अबाउट इट, एंड दिस इज द कोर कॉन्सेप्ट अबाउट जैनिज्म। नाउ द लाइफ ऑफ वर्धमान महावीर की बात करते हैं। वर्धमान महावीर वॉज द 24th तीर्थंकर, ये 24वें तीर्थंकर थे। उनका जन्म कहाँ हुआ था, कुदग्राम में हुआ था। स्टेट कौन सी थी, वैशाली थी। ही वॉज ऑल्सो ए क्षत्रिय पर्सन, एंड उनके पेरेंट का नाम क्या था, सिद्धार्थ था, और माता का नाम क्या नजर आता है, त्रिशाला थी, है ना। तो वज्जी रिपब्लिक के रहने वाले थे, बट ऑल ऑफ द बोथ ऑफ देम वी आर वॉट क्षत्रिय। He married to Yashoda, not Yashodhara. Confusion नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैंने बुद्धिज्म में Yashodhara बताया है, यहाँ पर टर्म Yashoda है। And he gave a daughter, you can Anuja Priyadarshini, and whose husband was Jamali became the first disciple. और Jamali जो है कि नहीं, उनका पहला जो है कि नहीं disciple बना, जो उनका son in law था। At the age of 30, he became ascetic. वो एक साधु का रूप धारण कर लेते हैं at the age of 30 में, and wandered for 12 years, और 12 साल तक वो घूमते रहे किसके, सत्य के तलाश में। इन द 13 ईयर उन्हें काफी दुख हुआ, पेनेंस हुआ, एंड ही अटेन्ड द हाईएस्ट स्पिरिचुअल नॉलेज कॉल्ड कैवल्य। इट इज कॉल्ड केवल, कहीं लिखा जाता है, कहीं पर लिखा जाता है कैवल्य, कैवल्य। इसका मतलब क्या होता है, वट डज इट मीन, द परफेक्ट नॉलेज। इट इज कॉल्ड परफेक्ट नॉलेज, इट इज कॉल्ड परफेक्ट नॉलेज। दिस केम टू प्रोमिनेंस ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस पीरियड में ये सारी चीज सामने नजर आती है। दिस इज सिग्निफिकेंट पार्ट ओवर देयर। अनदर, ही प्रीच्ड हिज डॉक्ट्रिन इन 30 इयर्स एंड डाइड एट द एज ऑफ 72 एट पावा नियर राज, नियर व्हाट वी कैन से राजगृह। तो दो चीजों का ध्यान रखेंगे, बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी किस पेड़ के नीचे, इट वॉज ए पीपल ट्री, और महावीर को ज्ञान की प्राप्ति कहां हुई थी, सॉल्ट ट्री, salt tree, it is what we can say Tikuk, and this place is what Puri, it is in Bihar Patna, aur ye kaisa, you can say that Rajgrih, jahan pe unko gyan ki prapti hui thi. To kul mila ki ye kaha ja sakta hai ki there are far more superiority, you can say similarity and dissimilarity between them, in dono ke beech mein similarity bhi kaafi thi. Now come to the point of the teaching. If you talk about the teaching of Mahavira, Mahavir rejected the authority of Veda, ये वेद की ऑथोरिटी को रिजेक्ट करते हैं, और व्हाट वी कैन ऑब्जेक्टेड द वैदिक रिचुअल्स, और वैदिक रिचुअल की बात करते हैं, द थ्री प्रिंसिपल्स, व्हाट इज द थ्री प्रिंसिपल ऑफ जैनिज्म वाज आल्सो नोन एज थ्री रत्न, इसको क्या कहते हैं, थ्री रत्न के नाम से जानते हैं। वो क्या था, राइट फेथ, राइट नॉलेज एंड राइट कंडक्ट, है ना, राइट नॉलेज एंड राइट कंडक्ट। और थ्री रत्न का मुख्य उद्देश्य क्या था, कि अगर इस तीनों रत्नों को लेकर के चलो तो क्या कह सकते हैं, नॉलेज ऑफ द राइट कंडक्ट, इट लेड टू द कंडीशन ऑफ सल्वेशन, और इस तरह से क्या देखते हैं, मुक्ति मिल जाती है। और नॉलेज देते हैं क्या है, राइट कंडक्ट। राइट कंडक्ट क्या होगा, राइट फेथ इन द बिलीफ ऑफ टीचिंग एंड विजडम, दिस इज द फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, राइट नॉलेज। सो राइट फेथ इज फर्स्ट थिंग, देन राइट नॉलेज इज सेकेंड थिंग, इज एक्सेप्टेंस टू द थ्योरी ऑफ द व्हाट वी कैन नो गॉड एंड दैट द गॉड इज वर्ल्ड। और इन्होंने भी क्या कहा था, ईश्वर की शक्ति पे विश्वास नहीं, एंड द प्रेजेंस ऑफ ईश्वर, गॉड इज नेग्लिजेबल, गॉड इज नेग्लिजेबल।
और इन्होंने बताया भी, ये डिस्क्रिप्शन मिलता है कि गॉड का स्थान जो है कि नहीं, ईश्वर से नीचे मिलता है। तो अगेन द सेम थिंग हैपन विद यू कैन से बुद्धिज्म एंड जैनिज्म बोथ, बिकॉज बोथ ऑफ देम हैज कॉर्पोरेटेड दिस आइडिया ऑफ व्हाट नलिफाइंग द नेचर ऑफ द प्रैक्टिसेस ऑफ व्हाट वी कैन से एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड की बात करते हैं। नाउ द राइट कंडक्ट इज व्हाट रेफर टू ऑब्जर्वेंस द फाइव ग्रेट वोज, यानी कहते क्या फाइव ग्रेट वोज क्या है, नॉट टू इंज्योर लाइफ, नॉट टू लाइ, झूठ नहीं बोलेंगे, नॉट टू स्टील, चोरी नहीं करेंगे, नॉट टू एक्सेप्टेंस ऑफ प्रॉपर्टी, नॉट टू लीड इमोरल लाइफ, एंड बोथ द क्लर्जी ऑफ द लेमैन हैव स्ट्रिक्टली फॉलोड द डॉक्ट्रिन ऑफ अहिंसा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या देखते हैं कि पूरी की पूरी मॉरल टीचिंग, मॉरल बाइंडिंग की बात की गई है जैनिज्म के प्रिंसिपल पे, एंड ही एडवोकेटेड ए वेरी होली एंड इथिकल कोड ऑफ लाइफ, इवन द प्रैक्टिस ऑफ एग्रीकल्चर वॉज यू कैन से कंसिडर्ड सिंफुल टू द कॉज ऑफ इंजुरी। और एक कंडीशन क्या कहा गया है, जानवरों की हत्या, जीव की हत्या, यानी जीव की हत्या के कारण एग्रीकल्चर की प्रैक्टिसेस में जैन धर्म के मानने वालों ने अपने आप को इन्वॉल्व नहीं किया, क्योंकि हत्या होगी, कंडीशन इज दैट कि हत्या हो जाए, बुद्धा पास अवे इन, यस व्हाई नॉट, इट इज रियल, एंड ही पास्ड अवे, व्हाट वी कैन से, ही पास्ड अवे, द प्लेस इट इज लोकेटेड एट कुशीनारा, कुशीनगर में यह स्थान है जहां पे उनकी मृत्यु हुई थी। तो दैट इज व्हाट परिनिर्वाण, क्योंकि दोबारा फिर बर्थ नहीं होगा, एंड द साइकिल ऑफ रिबर्थ विल नॉट कंटिन्यू। नाउ सिमिलरली द डॉक्ट्रिन ऑफ एस्केसिज्म एंड रेनुंसिएशन वॉज कैरी डाउन टू द एक्सट्रीम लेंथ बाय द प्रैक्टिस ऑफ बाय द ब्रिटिश ऑफ This was the practices process over there. और ये चीज सामने निकल के आती है, this is important part. Then conditions क्या नजर आता है? Now the spread of Jainism. So what is important thing? Mahavira organized Sangha. What is that? Mahavira organized Sangha. Mahavira organized Sangha to spread his teaching. To spread his teaching. And after they spread his teaching, it has gone to, you can say, in another part of the Mahavira organized Sangha. Mahavir ka de kya dekhte hain? Sangh ki sthapna karte hain. Aur Sangh ki sthapna ke baad, jo sabse important cheez samne kya nazar aata hai? Sangh ki sthapna ke saath mein, length by the practice of starvation. Aur kya dekha jata hai? Starvation hai. So this is significant part, spread of Jainism की बात करते हैं हम, and the spread of Jainism has what we can say, the spread of Jainism की जब बात करते हैं, what is important thing we find over here, the condition of situation, mudity or starvation, condition क्या होता, भूख करेंगे, नंगन रहने की व्यवस्था हो जाती, सेल्फ टॉर्चर करने की व्यवस्था होती है, ये डॉक्ट्रिन का पार्ट था जिसको श्वेतांबर और दिगंबर में आगे चल करके बढ़ जाता है। और जो श्वेतांबर होते हैं व्हाइट ड्रेस पहनते हैं, और जो दिगंबर होते हैं वो जो है नेकेड ड्रेस में दिखाया जाता है। एक्चुअली महावीरा ऑर्गेनाइज द संघा एंड टू स्प्रेड द टीचिंग, ही एडमिट्स बोथ मेन एंड वेमेन इन द संघ। संघ में क्या देखते हैं, संघ और जिसको कहा जा सकता है कि जिसमें क्या देखते हैं, मेन का भी है पार्टिसिपेशन, वेमेन का भी है, which considered of both monks and lay follower, जो monks और follower के साथ है। It has spread rapidly in the western India and Karnataka. और आगे जाके देखते क्या है हम लोग कि western India में और कर्नाटक में expand करता है। चंद्रगुप्ता मौर्य आगे चल के क्या देखते हैं कि वो इस religion को भी accept कर लेते हैं। क्या देखते हैं, इस religion को accept करते हैं चंद्रगुप्ता मौर्य, follower of what, Jainism। और आगे चल के क्या देखते हैं कि चालुक्य किंग ने भी एक्सेप्ट किया, एंड द एंड ऑफ फोर्थ सेंचुरी वॉज, वहां पे एक सीरियस कहा जा सकता है कि अकाल हुआ था, इट वॉज हैपन टू द साउथ इंडिया, भद्रबाहु वो माइग्रेट कर जाते हैं, अश्रवण बेलगोला साउथ का जो प्लेस है जहां पर चंद्रगुप्ता मौर्य की मृत्यु होती है। तो इस प्रकार क्या देखते हैं, उनका जो प्रोसेस था, उनकी जो व्यवस्था थी, उन सब सारी चीजों में चले जाते हैं।
is the significant feat we find over here. और कुछ सेक्रेट लिटरेचर की भी बात कही गई है, तो दैट इज द सेक्रेट लिटरेचर वी फाइंड ओवर हियर इज दैट. क्या देखते हैं, अगर सवाल पूछा जाता है कि इनकी भाषा क्या थी, तो जवाब देना है प्राकृत भाषा थी, और उसमें अंग थे, 12 अंग थे, उपांग थे, और 10 परिक्रमास थे, और छंद सूत्रास थे, और मल सूत्रा थे, और सूत्रा थे. दीज वेयर है ना, दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग वी शुड हैव टू कीप इन योर माइंड. और इस चीजों की बात हम लोग इस चीज को करें. बिसाइड्स दिस द इंपॉर्टेंट जैना टेक्स्ट आर, जैन की जो फेमस किताब है, कल्प सूत्र है ना, भाद्रबाहु चरित्ता है, उसके बाद परशिष्ट सरिष्ठा है. दीज आर द टेक्स्ट अबाउट द बुद्ध जैनिस्ट. सवाल पूछा जा सकता है कि जैन की इंपॉर्टेंट टेक्स्ट कौन है, किताबें कौन सी हैं, तो कल्प सूत्र का वर्णन होगा, जद्र सरिष्ठा की बात होगी, और प्रशिष्ट पर्वन टर्म क्या है, प्रशिष्ट पर्वन जिसको कि हेमचंद्र ने लिखा था, ये सवाल पूछा भी गया है यूपीएससी में. एग्जाम्पल ऑफ जैन आर्किटेक्चर की बात कीजिएगा, तो जैन आर्किटेक्चर केम टू प्रोमिनेंस विद आइडियाज ऑफ व्हाट, जैन आर्किटेक्चर, केव आर्किटेक्चर उदयगिरी थी, कुंदगिरी उड़ीसा में है, स्टैचू में बाहुबली है, और गुप्तेश्वर की बात करते हैं. टेम्पल की बात करेंगे तो पलिटाना गुजरात में है, राजगृह में है, और दिलवारा टेम्पल ऑफ माउंट अबू राजस्थान है. दीज आर द सिग्निफिकेंट फीट ओवर हियर है ना. फ्रेंड्स प्लीज मेक पेशेंस, फ्रेंड्स मेक पेशेंस ओवर हियर. व्हाट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट, मैं आप हमें 2 मिनट का टाइम दीजिए या फिर 1 मिनट लगेगा. आई एम गोइंग टू स्टार्ट, यू कैन से अपलोडिंग द मौर्यन पीरियड. मैं मौर्यन पीरियड अभी तुरंत इमीडिएट इस चीज के लिए अपलोड करता हूं, सो दैट वी कैन नो मोर अबाउट दैट. आगे देखेंगे हम लोग, मौर्य पीरियड की भी बात करेंगे हम लोग. Is it visible to you? जल्दी से आप बता देना हमें. Is it visible to you? चीजें नजर आ रही हैं आपको, the Mauryan Empire? Okay, fine, wonderful. Are you getting my voice? Please give me. हाँ मिल जाएगा, PDF मिल जाएगा. PDF नहीं मिलेगा सर, मिल जाएगा, nothing to worry. So the topic is what? Mauryan Age. आज जो डिस्कस करने का जो मेजर टॉपिक है, the Mauryan period is a remarkable period in the early history of Indian subcontinent. It is not only the mark to the establishment of the first subcontinent. Ab Mauryan period ko padhte kyun, main dimension or domain bata du aapko. Why to study Mauryan period? Main background bata du, so that tomorrow it can be continued part of that. It is what Mauryan period. Mauryan period. Why we should have to study about the Mauryan period? Why? Why to study Mauryan period, Mauryan era? So, इसमें जो dynamics आपका होगा, you should have to pay attention what you can say political and cultural aspect. So, 2 dimension you will have to consider. पहला dimension लेना होगा political, और दूसरा डायमेंशन क्या लेना होगा, कल्चरल. दीज आर द 2 dimension यू शुड हैव टू कंसीडर ओवर हियर फॉर द डेवलपमेंट ऑफ मौर्यन. व्हाई पॉलिटिकल सिस्टम, बिकॉज इट कंट्रीब्यूटेड टू द रीसेंट पॉलिटिकल सिस्टम. इट हैज गिवन द आइडिया ऑफ व्हाट, रीसेंट पॉलिटिकल सिस्टम. And this recent political system, if you consider about the recent political system, तो अभी का जो administrative system है, and recent political system का मतलब क्या हुआ? हाँ, political, dressing, junction, yes. Surya, yes sir. Recent political system. Recent political system में छोटा सा example देता हूँ. You are going to prepare for the IAS examination. So the concept of IAS civil services examination came to prominence during the period of Mauryan period. और इस परीक्षा को क्या कहा जाता था, उपधा. उपधा was the competition organized during the Mauryan period. So
तो दिस इंफॉर्मेशन यू गैदर फ्रॉम द मॉडर्न पीरियड से आपको ये सारी इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए मिलेगा. दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग यू शुड हैव टू कंसीडर ओवर हियर, है ना. इस चीज को आप आसानी से जानो. फिर क्या देखते हैं, डिपार्टमेंट, सुपरिंटेंडेंट डिपार्टमेंट, डिफरेंट डिपार्टमेंट यू विल फाइंड. अनदर थिंग, द कैश सैलरी सिस्टम यू कैन ऑल्सो फाइंड ओवर हियर. यू विल ऑल्सो फाइंड द टैक्सेशन सिस्टम विच वेरीड फ्रॉम 1 to 6. तो कहने का उद्देश्य क्या है, वाई वी स्टडी अबाउट दिस, बिकॉज द मौर्यन सिस्टम हैज गिवन द कॉन्ट्रीब्यूशन टू एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम ऑफ इंडिया. और प्रेजेंट टाइम में जो भारत की व्यवस्था है, कंडीशंस क्या है, इट इज ए वेलफेयर स्टेट. इट इज ए वेलफेयर, व्हाट इज दैट, इट इज ए वेलफेयर स्टेट. एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ वेलफेयर स्टेट कमिंग केम टू प्रोमिनेंस ड्यूरिंग द टाइम ऑफ अशोका. अशोक के काल में सबसे पहली बार क्या देखते हैं, वेलफेयर स्टेट की बात आती है. दिस इज वन थिंग. एनदर इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट, जैसे भारत का अभी क्या है, भारत का एक संविधान है सूर्या, एंड आई एम न्यू नथिंग टू वरी. अभी प्रेजेंट टाइम में क्या है सूर्या, भारत का संविधान है. भारत के संविधान के हिसाब से भारत की हरेक व्यवस्था चलती है, भारत का हरेक सिस्टम चलता है. कौटिल्य उस पीरियड में क्या था, उस पीरियड में अर्थशास्त्र था. अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र रिटन बाय कौटिल्य, द टर्म इज व्हाट, अर्थशास्त्र. And it, this book is known as the book on statecraft. This book is known as statecraft. इसे statecraft की book के नाम में जाना जाता था. And it was written by Kautilya. Kautilya का था कि तीन नाम था, विष्णुगुप्त था, चाणक्य था और कौटिल्य था. So on the basis of this book, the politico administrative system came to prominence over here. This is important thing. क्या देखते हैं कि पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जो शुरू होता है इस पीरियड में, इसकी विशेषता ये नजर आती है. और जब कल्चरल पार्ट को जब आप पढ़ोगे या डिस्कस करोगे, जो डायनामिक्स आपका होगा पढ़ने का, क्योंकि मेरा उद्देश्य यहां पर है आपको ट्रिक बताने का, मेरा उद्देश्य है आपको हिस्ट्री को समझाने का, मेरा उद्देश्य है आपको किस डायनामिक से स्टडी करोगे. और जो सबसे बड़ा कल्चरल पार्ट है, जब कल्चर पार्ट है, कल्चर के पार्ट में क्या देखते हैं, आर्किटेक्चर की शुरुआत यहां से हो रही है. और जब आर्किटेक्चर की शुरुआत होती है तो यहीं से क्या नजर आता है, फोर्ट्स मिलता है. यहीं से क्या नजर आता है, केव आर्किटेक्चर की बात होती है. यहीं से नजर आता है पिलर आर्किटेक्चर की बात होती है. यहीं से नजर आता है स्कल्पचर की बात होती है. तो दिस व्यू यू शुड हैव टू अंडरस्टैंड. और लगातार आप देख लो कि यूपीएससी में मौर्य पीरियड से पॉलिटिकल और कल्चरल दोनों पार्ट आती है. जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है पिलर आर्किटेक्चर, या कह सकते हैं पिलर आर्ट की बात करते हैं, दैट इज वन ऑफ द मेजर इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस वन. तो आपका अप्रोच ये होना चाहिए. इज इट क्लियर? नाउ कम टू द मेन पॉइंट ओवर हियर. वी शुड हैव टू स्ट्रीम मैथ, पूछा जाएगा सर यूपीएससी एग्जाम से मैथ पूछा जाएगा. नहीं, ऐसा नहीं, दिस इज नॉट द करेक्ट पार्ट ओवर देयर. ये ऐसी चीज नहीं है कि मैथ पूछा जाए या क्या पूछा जाए. दैट आई कैन डिस्कस अलग अदर पार्ट आल्सो देयर. नथिंग टू वरी अबाउट दैट. Okay, so nothing to worry about that, ki whether it will be this or that part of that. No, aisi baatein nahi. Now, come to the point. Note it down also. Aur mere class mein koshish karna ki copy, pen bhi, pad bhi rakho aap, taaki main aur bhi detail bata sakun. The Mauryan Empire was the first largest empire that ever established in Indian soil. You can say 3 to 4 BC. Ab tak jo Bharat mein vyavahar, jab tak, sir, please explain the in English. Nothing to worry, I am going in a bilingual way. Wonderful, my boy. I am going to be a bilingual way, and similarly whatever I am talking to Hindi, I will copy it to Hindi section also. Or keep in mind, nothing to worry. Advait Singh sir, what's the importance of the Mauryan Empire in shaping Indian geography? I will let you know. Aapke sawal ka turant jawab deta hu. For the boundary line,
बाउंड्री ऑफ द ज्योग्राफी कि कहां से कहां तक भारत का हिस्सा है. दिस बाउंड्री वॉज स्टार्टेड मेकिंग विथ मौर्यन एम्पायर. ए ज्योग्राफिकल फिनोमेना केम टू प्रोमिनेंस. और अद्वैत मैं आपको एक और चीज बता दे रहा हूं जो कि सवाल आपने किया है और जवाब देना. द फर्स्ट एनवायरमेंटलिस्ट इन द वर्ल्ड वॉज अशोका. याद रख लो दुनिया का सबसे बड़ा एनवायरमेंटलिस्ट कौन था? अशोक था. उसने पेड़ को लगवाने की प्रक्रिया शुरू की थी. दिस थिंग यू शुड हैव टू रिमेम्बर ओवर हियर. क्योंकि आपने ज्योग्राफी से कनेक्टिंग सवाल पूछा है, आपके सवाल का जवाब मैंने दे दिया और इसमें कमेंट करो आप मैंने जो जवाब दिया. लिसन टू मी. द मौर्यन एम्पायर वॉज द फर्स्ट लार्जेस्ट एम्पायर एवर एस्टेब्लिश इन इंडियन सॉइल. सवाल पूछा जाएगा कि सबसे बड़ा एम्पायर अब तक भारत में जिसका एक्सपेंशन पूरा के पूरा था, सबसे बड़ा लंबा चौड़ा एम्पायर, आपका जवाब होना चाहिए मौर्यन एम्पायर. दिस इज द फर्स्ट ऑफ. सेकंड थिंग, द एपिग्राफिक सोर्स है. मौर्यन पीरियड का सोर्स क्या है? सोर्स फॉर इंफॉर्मेशन क्या है? द सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन इज व्हाट? द एपिग्राफिक सोर्सेज, लिटररी सोर्सेज. और इसकी सोर्स की भी बहुत बड़ी भूमिका है. और सवाल पूछा जाएगा तो उसका जवाब जल्दी से देना आप. सोर्सेज, अगर सवाल पूछा जाए सोर्सेज, द सोर्सेज कुड बी आंसर इन द फॉलोइंग वे. वॉट इज दैट? पहली चीज तो क्या कीजिएगा कि इंडिजिनस, इंडिजिनस का मतलब हो गया भारत का. और दूसरी चीज क्या नजर आता है? फॉरेन का. दूसरी चीज जब इंडिजिनस सोर्स की बात आप करते हैं तो क्या देखते हैं? वी फाइंड द लिटररी सोर्सेस. वी फाइंड लिटररी एंड वी फाइंड आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज. तो क्या देखते हैं? वी फाइंड लिटररी सोर्सेज एंड आर्कियोलॉजिकल मीन्स पुरातात्विक सोर्स. बोथ द इंफॉर्मेशन वी गेट फ्रॉम देयर. इफ यू टॉक अबाउट द फॉरेन सोर्सेज, अगेन वी फाइंड फॉरेन सोर्सेज. वी फाइंड द ग्रीक सोर्सेज एंड वी ऑल्सो फाइंड वॉट वी कैन से चाइनीज सोर्सेज. सो दीज आर द सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन वी गैदर ड्यूरिंग द मौर्यन पीरियड. एंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस वन यू कैन नो अबाउट दैट. एंड विदोशी सोर्सेज में हम लोग सिलोनी या कह सकते हैं श्रीलंका का क्रॉनिकल्स भी है. क्रॉनिकल सोर्सेज आर ऑल्सो अवेलेबल फॉर यू. सो दिस इज द इंफॉर्मेशन दैट यू हैव टू वर्क ऑन द बेसिस ऑफ दैट वन. उस बेसिस पे आप काम करोगे या बात को बताओगे. ओके, अनदर इंपॉर्टेंट थिंग रिगार्डिंग दिस वन, द मौर्यन एम्पायर वॉज स्प्रेड टू द वैली ऑफ द ऑक्सस. प्रेजेंट टाइम इट इज आमू रिवर. टू द डेल्टा ऑफ द कावेरी, यानी दक्षिण तक कावेरी डेल्टा तक थे. चंद्रगुप्ता मौर्य वॉज द फर्स्ट रूलर who unified entire India under one political unit. Why it is important to understand about that, Surya? The reason is that this is the only empire in India that unified. It was nationally united. You all the section were what we can say under the Mauryan rule. Sare ke sare system, it unite, it is unified India. Agar aapse sawal puche, if the question is going to ask to you, India was unified first time in the ancient period, which was the ruler? Your answer should be dynasty Maurya. And when was India was united? During the medieval period. Your answer should be it is Akbar. It is Akbar. That is why in history two terms are very prominent: Akbar the Great and Ashoka the Great. These are the two terms corroborated in history. History में अक्सर जो किताबों में लिखी चीजें हैं sources है बताते हैं अकबर the Great की बात की जाती है और फिर अशोका the Great की बात की जाती है. What are the reasons behind that? Your answer should be because of these are the two major emperors who unified India completely. India पूरब से लेके पश्चिम से उत्तर से लेके दक्षिण तक पूरा की पूरा एक unified India के रूप में था. Is it clear to you? So this way you should have to understand about that. Another important thing regarding this one, detailed information about the administrative system of the Mauryan Empire came from Arshak. Yani Mauryan Empire, agar sawal pucha jaye ki Mauryan Empire ki jankari sabki sabse badi vyakhya ya kaha ja sakta hai present thing. Yes, Surya sir, what is unified ka matlab? Ekikrit. यूनिफाइड का मतलब एकीकृत, एकीकृत भारत या एकीकृत राष्ट्र की बात करेंगे. दैट इज यूनिफाइड. अनदर इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट द मेजर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन इज व्हाट? अर्थशास्त्र ऑफ कौटिल्य. एंड दिस इज द बुक ऑन स्टेटक्राफ्ट. कौटिल्य वॉज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द चंद्रगुप्त मौर्य. ही कंसिडर्ड द रियल आर्किटेक्चर द मौर्यन एम्पायर. दिस क्वेश्चन वॉज ऑल्सो आस्ड इन एग्जामिनेशन. सो द रियल आर्किटेक्चर ऑफ द मौर्यन एम्पायर वॉज वॉट? हु वॉज दैट? दैट वॉज
Kautilya. And this is the region of the Mauryan expansion of Mauryan Empire. You talk about the Mauryan Empire, ye dekho, this is expanded section of Mauryan Empire. The complete India, what we can say, it is the complete India united part over there. And if you talk about the Mauryan Empire ka capital, ye Magadha Rajdhani thi. In a study class, I discussed to you regarding that. So this was the capital. Capital was Magadha, the major region over there. And other cities were what? These were the other cities. And this is what boundary. अब किसने सवाल पूछा था हमसे boundary की बात क्या था importance of Mauryan geography. So this is the boundary. This is the boundary of Mauryan Empire. And it was geographically united. It was politically united. It was culturally united. And on the basis of culturally, it was also united. So this thing is significant thing you should have to understand about that, about the Mauryan age. Now come to another point. This thing I have discussed to you, this is the part of that. This is the Mauryan Empire ka exact region hai. This is the major region, whether if this is the region of Greek Empire, that it is the connection from here to. So this is important part. And this is Pataliputra. This is the major capital of Mauryan Empire. Mauryan Empire ka jo capital hai, is region mein tha. Aur ye kya dekhte hain? Yahan tak expanded tha region. Aur is region jo dekhte hain aap, this is the region of Sharvan Velgola, kyunki Chandragupta Maurya ke last mrityu jo hai ki nahi hui thi. And yahan tak ki Kashmir shahar ki bhi jo sthapna, jo Srinagar ki baat kahi thi, it was established by Ashoka. Now, Megasthenes came into the foreign sources that Megasthenes came to the court of Chandragupta. Megasthenes कौन था? एक ambassador था, Greek ambassador था, और Seleucus Nicator जो है कि नहीं एक कहा जा सकता है कि ambassador के रूप में पहले बार Greek आया, king आया था. Megasthenes has given detailed account about the Indica. अब क्या देखते हैं? Two foreign major information if you talk about that. One is what we can say Greek information. And it is the book of Megasthenes. It is called Indica. ये पुस्तक किसका इंफॉर्मेशन देती है? फॉरेन सोर्सेस से. और फॉरेन सोर्सेस क्या था? ग्रीक था. ग्रीक सोर्सेस था, वो इंफॉर्मेशन की चर्चा करते हैं. द इंस्क्रिप्शन ऑफ द ग्रेट अशोका और ऑल्सो इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट Mauryan Age. और अशोक के काल की शिलालेख को तीन पार्ट में बांटा गया है. द फर्स्ट वन इज कॉल्ड माइनर रॉक एडिक्ट. दूसरे को कहा गया मेजर रॉक एडिक्ट. सेकंड वन इज कॉल्ड मेजर रॉक एडिक्ट. एंड द थर्ड वन इज व्हाट? द थर्ड वन इज कॉल्ड इट इज पिलर एडिक्ट. एंड अशोका वॉज द फर्स्ट एम्पायर हु इशूड गैजेटियर. गैजेटियर का मतलब है सरकारी परपत्र, सरकारी आदेश. और उसने जो अपने शिलालेख को लिखी थी कई भाषाओं में लिखी थी, जिसमें सबसे पॉपुलर है अरामाइक, देन कहते हैं खरुष्ठी, एंड अनदर वन इज व्हाट? ब्रह्मी. सो दीज आर द सोर्सेज और इंफॉर्मेशन अबाउट द अशोका एंड व्हाट वी कैन सी चंद्रगुप्ता इटसेल्फ, मौर्य इटसेल्फ. और जब अशोक और चंद्रगुप्त दोनों को मिला देते हैं, देन इट इज Mauryan Empire. इज इट क्लियर टू यू? द फर्स्ट इंफॉर्मेशन यू कैन मैनेज, यू कैन हैव ऑल्सो कंडीशंस रिगार्डिंग दैट. द कौटिल्य अर्थशास्त्र इंपॉर्टेंट, इससे भी सवाल पूछे जाते हैं. कौटिल्य अर्थशास्त्र, दिस बुक इज इन संस्कृत और दिस बुक इज नोन एज क्लासिकल टेक्स्ट. दिस बुक इज कॉल्ड क्लासिकल टेक्स्ट एंड दिस बुक इज ऑल्सो कॉल्ड सेक्युलर टेक्स्ट. This book is called classical text and this book is also called secular text. इसके पीछे कारण क्या है? क्लासिकल क्या है? कि संस्कृत में लिखी गई थी और अभी भी एक बहुत बड़ा स्रोत, बहुत बड़ी प्रेरणा पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम की है, जिसमें राष्ट्र की नीति, राज्य की नीति, सारी नीतियों का वर्णन उसमें किया गया है. एंड द बुक इन संस्कृत रिटन बाय कौटिल्य कंटेम्पररी टू चंद्रगुप्ता मौर्य. कौटिल्य वॉज ऑल्सो कॉल्ड, यू कैन से, इंडियन मैकियावेली. मैकियावेली तो क्या देखते हैं? इटालियन था. और देखते क्या है कि इंडियन मैकियावेली के नाम से जाना जाता है किसको? कौटिल्य को. एंड द मैन्युस्क्रिप्ट अर्थशास्त्र वाज द फर्स्ट डिस्कवर्ड बाय आरिश क्षमा शास्त्री. और सबसे पहली बार 1904 में आर क्षमा शास्त्री ने सबसे पहली बार डिस्कवर किया किसको? कौटिल्य के अर्थशास्त्र को. अर्थशास्त्र कंटेन अर्थशास्त्र के अंतर में
50 किताब है और उसके अंदर 180 चैप्टर्स है, बट इट कैन बी डिवाइडेड इंटू तीन पार्ट, और इसको तीन पार्ट में बांटा गया। पहले पार्ट में क्या है, पहले पार्ट में बताता है द फर्स्ट पार्ट डील्स विद द किंग एंड हिज काउंसिल एंड द डिपार्टमेंट ऑफ द गवर्नमेंट। व्हाट एग्जैक्टली इज दैट द किंग्स एंड हिज डिपार्टमेंट एंड व्हाट विद द फंक्शन ऑफ द डिपार्टमेंट यूज्ड टू रन ड्यूरिंग दिस पीरियड, इट वॉज मेंशन्ड इन दिस बुक। द सेकेंड वन with the civil and criminal administration, in the second section the civil and criminal administration has been mentioned there, and the third one it is the diplomacy of war. If the question comes to you, first time in ancient period civil and criminal administration came to prominence, your answer should be Kautilya Arthashastra. The second question, the third, with the diplomacy, war diplomacy also has been designed and reference has been given in this one group too. Another one important part is that Vishak Dutt was again an intellectual and authoritarian person, and he wrote the book that is called Mudra Raksha. Mudra Rakshas kitab likhi thi. The Mudra Rakshas written by Vishak Dutta, a drama of Sanskrit, along with the Riduring Devadatta Gupta period. It also describes about the Chandragupta Maurya and the other information about all. Ye sari jankari mil jati hai iske bare mein. Another important thing, Megasthenes Intrica ki baat karenge. It is the Greek information which gives information about the rule system, and the one of the major thing, this has been asked in the UPSC question, jo sabse bada information milta hai wo kya milta hai, we find the municipal administration exists during the Mauryan period and the city of Pataliputra. Kehte kya hai, pehli bar nagar nigam ki vyavastha dekhne ko milti hai, corporation ki vyavastha dekhne ko milti hai. Kis region mein? It was in the region of what we can say Pataliputra. Other literature apart from these three important is that Puran hai, Buddhist hai, Jatak katha hai. These all the information we draw out from the Mauryan administration. Is it clear? Now come to the main point. Chandragupta Maurya had ruled during the period is 3 to 4 to 300 BC. The Buddhist literature Mahavamsh and Deep Vamsh give the detailed account of Chandragupta Maurya. Another important thing, Chandragupta Maurya has been described the descendant of the Kshatriya clan. कहा ये जाता है कि ये किस clan से है, ये बड़े कहा जा सकता है कि उच्च वर्ग से, किस से था, इसका वंश क्या था, conditions क्या था, आपने दिमाग में एक concept जरूर आप रखना, it was from the blue blood, royal blood. कौटिल्य अपने अर्थशास्त्र में कहते हैं, कौटिल्य बताते क्या हैं, कहीं हो या चंद्रगुप्ता मौर्य, सॉरी विष्णुगुप्त कहते क्या हैं कि चाहे कोई भी इंफॉर्मेशन हो लेकिन इस बच्चे के शरीर में रक्त किसी क्षत्रिय का जरूर या रॉयल ब्लड का जरूर दौड़ रहा है, चाहे जिसका भी हो। कोई कहते थे कि मोरा ब्रीडर है, उनका पुत्र हो सकता है, काफी उसके अंदर में कहा जा सकता है कि कॉन्ट्रोवर्सीज है, लेकिन वन पॉइंट यू शुड हैव टू कीप इन योर माइंड इज दैट he belongs from the Kshatriya clan and Maurya Shaka से, और उसके शरीर में कहा जा सकता है कि जो रक्त थे वो रॉयल ब्लू ब्लड के थे। तो कुल मिला के कहा जा सकता है he was from the descendant of the king of the blue blood, तो ये क्षत्रिय या ब्लू ब्लड का था। अकॉर्डिंग टू द बुद्धिस्ट ट्रेडिशन चंद्रगुप्ता फादर वॉज किल्ड इन द बैटल एंड ही वॉज ब्रॉट अप टू हिज मैटरनल अंकल। तो बहुत सारी कहानियां हैं, we are not going to make the things in a bigger way, but the basic fact you should have to remember over there. Now come to another point is that so many sources are there, what important part is that information about it, that too. So what is important regarding this one is that information of Rock Edict 2nd and Rock Edict 13, you remember about that. Rock Edict 2nd and Rock Edict. Ashoka explains the Chandragupta immediate neighbor state was what we can say Chola hai, Pandya hai, Sataputra hai, or Kerala Putra. The Jain tradition confirms that old age Chandragupta abdicated the throne at Shravan Belgola. Kya nazar aata hai? Shravan Belgola mein iski mrityu hoti in Karnataka mein. Or Bhadrabahu was his teacher over there. The local inscription of you can see later mentioned period about the Chandragupta Maurya. और कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि जो भी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन मिलता है, चाहे इंडिजिनस सोर्स हो या फॉरेन सोर्स हो, वो सभी के सभी इनके पूरे के पूरे सिस्टम की सत्यापत्ता कहा जा सकता है, उसकी पुष्टि करता है। इन 3005 BC चंद्रगुप्ता डिफीटेड द आर्मी ऑफ द ग्रीक क्षत्रप सेलुकस निकेटर को डिफीट देता है।
एंड जिसने अलेक्जेंडर से डिफीट किया। तो क्या देखते हैं कि चंद्रगुप्ता मौर्य गद्दी पे कैसे बढ़ता है आफ्टर डिफीटिंग द व्हाट वी कैन से नंदा किंग, ये एक स्टोरी के रूप में आती है। और उसके सबसे बड़ा कर्णधार किसको माना जाता है, कौटिल्य वॉज अ मेजर पर्सन विद द हेल्प ऑफ हिम एज अ किंग मेकर, एज अ किंग मेकर ही मेड देम टू टुक द थ्रोन ओवर देयर एंड इवन ही डिफीटेड द छत्रप किंग सेलुकस नेगेटर सेलुकस नेगेटर ओवर देयर हु हैड सक्सीडेड अलेक्जेंडर इन द ईस्टर्न पार्ट ऑफ हिज एम्पायर। द ग्रीक राइटर स्टेटेड दैट द ट्रीटी कंक्लूडेड विद देम इट इज द कांधार एंड काबुल एंड हेरत एंड बलूचिस्तान के क्षेत्र थे जिसमें 500 हाथियां उन्हें दिया गया था, सरेंडर किया गया था। तो दिस इज द पॉलिटिकल हिस्ट्री एंड इंफॉर्मेशन ऑफ द हिस्ट्री इज पार्ट ओवर देयर। तो इट इज इन अ फॉर्म ऑफ करेक्ट इंफॉर्मेशन एंड द ट्रीटी वॉज फॉलोड बाई मैट्रीमोनियल। और क्या देखते हैं, चंद्रगुप्ता मौर्य के समय में मैट्रीमोनियल अलायंस भी होते हैं। द ट्रीटी वॉज फॉलोड बाई मैट्रीमोनियल अलायंस बिटवीन द सेलुकस निकेटर मैरिड टू हिज डॉटर। और क्या देखते हैं, शादी किससे होती, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर। आप इमेजिन करो, है ना, कास्ट सिस्टम की बात करें अगर कह सकते हैं हम लोग, सोशल सिस्टम की बात करें तो भारत की अवस्था क्या है, संकीर्ण जाति प्रथा है, यानी इंटरकास्ट मैरिजेस पे भी प्रॉब्लम है, इंटर रिलीजन मैरिजेस पे भी प्रॉब्लम है। और इसने कैसे शादी किया, इंटरकॉन्टिनेंटल, ये भारत का है और ये क्या देखते हैं यूनान का, दैट इज द पार्ट ओवर देयर। एंड मौर्य और हिज सन बिंदुसार सेलुकस सेंट मेगस्नीज, और मेगस्नीज एम्बेसडर को सेलुकस भेजते हैं कोर्ट में, चंद्रगुप्ता के कोर्ट में। प्लूटार्क इस पीरियड का बहुत बड़ा राइटर है, उसने समुद्र का क्या कहा है इसको, सैंड्राकोटस टर्म क्या यूज किया है चंद्रगुप्त के लिए, सैंड्राकोटस हु हैड बाय द टाइम माउंटेड द थ्रोन ओवर रैन टू सबड्यू द इंडियन आर्मी। और कहते हैं उस पीरियड में कोट किया है, इट इज क्लियर फ्रॉम द चंद्रगुप्ता हैड एस्टैब्लिश्ड ए वास्ट एम्पायर एक्सटेंडेड फ्रॉम अफगानिस्तान टू द वेस्ट। और इस तथ्य की पुष्टि हो जाती है कि इसका एम्पायर का एक्सपेंशन कहां तक था, पश्चिम में अफगानिस्तान तक, पूरब में आसाम तक, और कह सकते हैं नॉर्दर्न में कश्मीर तक, और साउथ में कर्नाटक तक, इंटायर कंट्री एक्सेप्ट कलिंगा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग चीज, इंटायर कंट्री वॉज अंडर द कंट्रोल ऑफ व्हाट मौर्यन एम्पायर एक्सेप्ट द स्मॉल किंगडम दैट वॉज नोन एज कलिंगा। एक छोटा सा कहा जा सकता है, एक छोटा सा एम्पायर का रीजन था, दैट आई कुड मैनेज टू सी यू, मैं आपको दिखाता हूं इसमें मैप बनाकर करके, दिस इज अ वेरी स्मॉल एम्पायर एंड इट वॉज नॉन विक्ट्री, इसको जीता नहीं जा सका था। दिस वेयर द रीजन ऑफ, दिस इज द रीजन ऑफ व्हाट कलिंगा, ये कलिंग का क्षेत्र है, दिस इज द मेजर रीजन, इस क्षेत्र को क्या कहते हैं, दिस इज कॉल्ड कलिंगा। ये यूपीएससी का सवाल पूछा जा सकता है आपसे, यू शुड हैव टू बी रेडी फॉर दैट, इट इज नोन एज कलिंगा। एंड कलिंगा वॉज ऑल्सो नोन विथ तोशाला एंड तोशाली, बट अशोका गॉट विक्ट्रियस ओवर हियर, लेकिन अशोक ने 261 बीसी में कलिंग को जीत लिया था। तो ये मौर्य पीरियड में क्या देते, चंद्रगुप्ता पीरियड में इट वॉज नॉन विक्ट्रियस, बट एट द टाइम ऑफ अशोका द अनफिनिश वर्क वॉज डन बाई होम अशोका इटसेल्फ, अशोका ने इस काम को अंजाम दे दिया, इस काम को पूरा कर दिया। तो दिस इज वाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, यू शुड हैव टू कीप इन योर माइंड। और अब तक नहीं पता चलता है कि हु वेयर द मेजर रूलर ऑफ दिस कलिंगा रीजन ओवर देयर, एंड कलिंगा हैज अ वेरी सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट ओवर हियर, और कलिंग का बहुत ही महत्व हो जाता है। बिंदुसार सन, व्हाट इज दैट, चंद्रगुप्ता did not make any conquest thereafter, Ashoka's son Bindusara is said to have added Kalinga to the Mauryan Empire, and Chandragupta Maurya had ruled for 24 years. Chandragupta Maurya jo hai ki nahi lagbhag 24 varshon tak rule kiya aur uska shashan kal 324 se lekar ke 300 BC tak hai. So bachcho, aspirants, this is the political history, and political history you should have to pay attention very least. Only that information you should have to gather which brought transformation and contribution to the society and which is prevailing to the present time also. So this thing you should have to keep in your mind very simply. And if you talk about Bindusara, this is the polity, Bindusara son Chandragupta Maurya, second after the throne the father, and Tibetan historian kehte Chandragupta Maurya, Hemchand, these are the books over there.
But Divya Dan mentioned about the Bindusara appointed the elders in Sumana, Sushuma, and finally, what we go to the conclusion, jo cheez ko hum logon ko dhyan dena hai, what thing we should have to go attention over there, we have to talk about Ashoka. Cheezon ko padhna hai, jo samajhna hai, kya hai Ashoka. One more technique you should have to keep in your mind. Kis cheez ko chhode hum, aur kis cheez ko padhe hum, this motive you should have to acquire. Ye motive aapko acquire karna padega. तो विभिसार की बात नहीं नजर आती है. वी विल नॉट गो टू ए सूर्या सर. व्हाट इज यूनिफाइड? एनीवन हु हैज एनी डाउट प्लीज आस्क द क्वेश्चन टू मी. जिसको कुछ भी डाउट है आपसे जरूर सवाल कर दो. नाउ द पॉइंट इज व्हाट अशोका. इफ यू टॉक अबाउट द अशोका, तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अशोक? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अशोक? अगर अशोक की मीनिंग आप जानते हो, जो कभी भी शोक में ना आए, व्हाट इज दैट? That is always charming. That is what we can see. Ashoka succeeded the throne after the death of his father Bindusara, and Janpat Kalyani Surbhi was his mother. Or mother kaun thi? Janpat Kalyani or Subhadrangi. Yani Subhadrangi and Janpat Kalyani was his mother. He was appointed as a viceroy. Ye sawal UPSC ka sawal raha. He was appointed as a viceroy of Ujjain and Takshila while he was prince. So what is important thing? He occupied the position of what? Takshila. And place was what? Takshila. And another place was what? Ujjain. Agar Ujjain kehte hain, he was appointed as a viceroy. Kahan ka viceroy tha? Ujjain aur Takshila ka tha. Just a minute, I would like to make it in a clear way. Ujjain and Takshila. Just a minute. Just a minute, I would like to show to you Ujjain and Takshila. See, these are the major places. If you talk about Takshila, is map ko gaur se dekh lo aap log. If you talk about Takshila, so this is what we can say, region of Takshila. So ye sawal UPSC ne pucha hai, ye kahan ka governor tha, udhar kya dekhte hain? Takshila. Aur idhar ki baat karenge, region of what? Ujjain. Kshetra ki baat karenge. So he was the governor and the post was given to him, governor. And the term governor also came to prominence with the Greek ideas. जो गवर्नर शब्द का प्रयोग किया जा रहा है, ये कब से प्रयोग किया जा रहा है? Since the time of you can say over there, since the time of Greek time. Greek के समय से ही उसको use किया जा रहा है. What is that? Viceroy of Ujjain and Takshila. While he was prince, Ashoka was very cruel in his early life and captured the throne after killing 99 brother. But it is not justified part of that. इसकी जानकारी नहीं मिल पाती हम लोग को एग्जैक्ट, बट इट अपीयर्स टू बी एग्जैजरेटेड. अब मैंने यहां पे लिख दिया, इट लुक्स एग्जैजरेटेड. अशोका हिमसेल्फ स्पीक अफेक्शनेटली अबाउट हिज ब्रदर सिस्टर रिलेटिव एंड हिज एडिक्स. इन हिज एडिक्स अशोका वॉज द फर्स्ट किंग इन इंडिया हु हैज लेफ्ट हिज रिकॉर्ड इनग्रेव्ड ऑन द स्टोन. ये दुनिया का पहला शासक ऐसा हुआ है जिसने अपने पूरे के पूरे मैसेजेस को किसमें लिखा है? दीवार पे लिखी, इनग्रेव्ड ऑन द वॉल्स. व्हाट इज दैट? इनग्रेव्ड. इनग्रेव्ड ऑन वॉल्स और व्हाट वी कैन से दैट इज स्टोन्स ही कॉर्बोरेटेड ओवर द. इन सारी चीजों को उसने बहुत अच्छे से समझदारी से लिखा. द हिस्ट्री ऑफ अशोका रिंग कैन बी रिकंस्ट्रक्टेड विद द हेल्प ऑफ इंस्क्रिप्शन and some literary sources. If the question comes to you that what way the Ashokan history can be rewrite, can be understood, your answer should go, aapka jawab jayega ki the inscription and what we can say which has been engraved on the stones. We got so many several information from the edicts of Ashoka that is segregated under teen section. तीन पार्ट में बटा हुआ है. वो माइनर रॉक एडिक्ट है, मेजर रॉक एडिक्ट है और वो पिलर एडिक्ट है. अशोका इंस्क्रिप्शन एंड ऑल टुगेदर द इंस्क्रिप्शन फाउंड इन 47 प्लेसेस इन द डिफरेंट रीजन ऑफ इंडिया. इवन वी आल्सो फाइंड प्रेजेंट टाइम नेपाल, पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान. इफ द क्वेश्चन कम्स टू यू कि अभी जो वर्तमान समय में जो एग्जिस्ट कंट्री कर रहा है कहां कहां है, योर आंसर शुड बी हिज इंस्क्रिप्शन इज आल्सो लोकेटेड इन द रीजन ऑफ नेपाल, द रीजन ऑफ अफगानिस्तान एंड द रीजन ऑफ पाकिस्तान. इट इज आल्सो देयर. अनदर इंपॉर्टेंट थिंग,
inscription of the Ashoka are called redict. The inscription of Ashoka is known by the name of what? Edict. And those on the pillar, it is called pillar edict. Ashoka names occur only occupied to the minor rock edict. अपने नाम को उसने बहुत कम अंगित किया है. और ये चीज क्या है? माइनर रॉक एडिक्ट में फाउंड एट थ्री प्लेसेस, तीन प्लेसेस में. वो कर्नाटक में है, मध्य प्रदेश में है, और क्या देखते हैं, ये चीज जो नजर आती है इंस्क्रिप्शन को, देवानामा पियरदसी मध्य प्रदेश में. एंड दीज आर फाइंड ओवर देयर. और उसमें लिखा क्या है? देवानामा पियरदसी. टर्म क्या है? देवानामा पियरदसी मतलब क्या है? ये भगवान इसे बहुत प्यार करते हैं, यानी देव के लिए सबसे प्यारा है. यानी देव के लिए क्या देखते हैं? भगवान के लिए सबसे, मीनिंग बिलवेड ऑफ द गॉड. एंड दैट इज द रीजन व्हाई ही वाज कॉल्ड द बिलवेड ऑफ द गॉड. ये भी सवाल यूपीएससी में पूछा गया. अशोका इंस्पिरेशन या रिटन. अब दूसरा सवाल पूछा गया है कि ये लिखी किस भाषा में जाती थी इसकी स्क्रिप्ट को, तो जवाब देना है ब्रह्मी स्क्रिप्ट. और ब्रह्मी स्क्रिप्ट को सबसे पहली बार जिसको कहा जा सकता है, किसने खोज की, इसको कहते हैं ब्रह्मी स्क्रिप्ट. ब्रह्मी स्क्रिप्ट. एंड दिस स्क्रिप्ट वॉज रिटन इन ब्रह्मी स्क्रिप्ट एंड इट वॉज डिसाइफर्ड बाई, पहली बार खोज किया गया था ब्रिटिश जेम्स प्रिंसेप. ये सवाल है यूपीएससी का. जेम्स प्रिंसेप, जेम्स प्रिंसेप डिस्कवर्ड वॉट वी कैन से दिस स्क्रिप्ट. दिस इज कॉल्ड ब्रह्मी स्क्रिप्ट. एंड दिस स्क्रिप्ट वॉज डिस्कवर्ड बाई जेम्स प्रिंसेप. और ब्रह्मी स्क्रिप्ट में लिखा गया है, और इस जिस स्क्रिप्ट में इसको लिखा गया है, द टर्म इज व्हाट? देवनामा पियदर्शी. अशोक की बातें की गई. अशोक का इंस्पिरेशन रिटन इन फोर डिफरेंट स्क्रिप्ट. और भाषा क्या थी? फोर डिफरेंट स्क्रिप्ट्स, नेमली ग्रीक लैंग्वेज, एरामाइक लैंग्वेज, प्राकृत लैंग्वेज, और प्राकृत लैंग्वेज एंड ब्रह्मी स्क्रिप्ट. कंडीशन क्या है? प्राकृत लैंग्वेज है एंड खरोस्टी स्क्रिप्ट. क्या है? खरोस्टी है. इट इज इन पाकिस्तान. देन प्राकृत लैंग्वेज है, स्क्रिप्ट क्या है? ब्रह्मी. इट इज इंस्क्रिप्शन. एंड व्हाट वी कैन से, अरामाइक लैंग्वेज है, स्क्रिप्ट क्या है? वेस्ट एशिया में. तो इट इज कॉल्ड बाइलिंगुअल. इट इज कॉल्ड बाइलिंगुअल. सो दिस रिटन मटीरियल वी ऑल्सो कॉर्बोरेट, वी ऑल्सो फाइंड ड्यूरिंग दिस पीरियड एट ऑल. नाउ द टॉपिक, the administrative part and certain administrative topic I am going to talk about tomorrow classes. What is that? Listen to me carefully, taki you can do your homework over there. What is that? Two things you should have to know about that. What two things? One thing, the concept of administrative system prevailed during the Mauryan period. It was called enlightened despotism. Enlightened despotism. And the Ashokan Empire was based on the idea of paternal despotism. If you understand the concept of enlightened despotism and paternal despotism, you can segregate the difference between the politico-administrative system during the Ashokan period and the politico-administrative system during the Mauryan period. If you talk about enlightened despotism, matlab kya hua? Sujbuj ke saath kuch prashasakiya vyavastha ko, Surya meri bhasha samajh rahe ho ki nahi aap? Sujbuj ke saath kisi prashasakiya vyavastha ko sanchalit karna. So, with enlightened idea, the politico-administrative mechanism and system governed, and it is what? On the basis of the document like the Constitution of India, it was the Constitution of that time, Kautilya Arshas. Is it clear or not, Mr. Advit Singh, Mr. Surya, is it clear or not about that? And the second thing is what? Paternal despotism. Paternal despotism means, during the Ashoka period, Ashoka expressed that, all the people, those who are in my territorial region, in my country, they should be treated like my son. Aur Ashok ne apne chhathe minor rock edict mein likha hai ki every person of my country should be treated like a nurse used to treat the novice child. Jaise ek nurse ek navjat shishu ka palan poshan bhraman karti hai, usi prakar se uski sevan karni chahiye. To aap ye attitude samajh gaye hoge ki Chandragupta Maurya ka administrative system
किस चीज पे लीनियंट होगा और अशोक का किस चीज पे लीनियंट होगा, और अभी की जो प्रशासकीय अवस्था है द प्रेजेंट एंड द ट्रेंड ऑफ पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम इज बेस्ड ऑन द आइडिया ऑफ वेलफेयर स्टेट, वेलफेयर स्टेट। और वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट कहां से आता है? फ्रॉम द यस मनीषा वर्मा, तुम कहां थी इतने देर से मनीषा, वेयर यू वेयर सिंस लॉन्ग टाइम, यू डिडंट अपीयर ओवर हियर, आप नजर नहीं आ पाए थे। तो वेलफेयर स्टेट का मतलब वर्तमान समय का कल्याणकारी राज, ये किसका राज था? अशोक का था। और ये वेलफेयरिज्म का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने अशोक के व्यवस्था से भी लिया है, है ना। द थिंग अभी पूरी दुनिया का हर एक स्टेट जो यूएन का मेंबर है सबके सब वेलफेयर स्टेट है। अगर वेलफेयर स्टेट नहीं होगा तो यूएन मेंबर नहीं होगा। अब मैं आपको क्लियर करूं मनुषा, इनलाइटेंड डेस्पोटिज्म का मतलब क्या है? इनलाइटेंड का मतलब है जागरूक, इनलाइटेंड का मतलब है सजग। और कहता क्या, कहते क्या है सारी चीज, किस चीज में लिखी हुई थी? कौटिल्या, कौटिल्या अर्थशास्त्र में लिखी गई थी, कौटिल्य अर्थशास्त्र में लिखी गई थी। उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम का भी वर्णन है, उसके बाद पॉलिटिकल सिस्टम का भी वर्णन है, सोसाइटी की भी बात, एवरी एडमिनिस्ट्रेटिव यू कैन से मैकेनिज्म, एवरी एडमिनिस्ट्रेटिव एलिमेंट्स वेयर मेंशन इन द अशोक कौटिल्य अर्थशास्त्र। और अर्थशास्त्र में जो सबसे बड़ी बात की गई है जस्टिस की बात की गई, न्याय की बात की गई है। दिस इज वन ऑफ द, जहां जस्टिस होगा वहां पे क्या होगा? लॉ एंड ऑर्डर होगा। जहां लॉ एंड ऑर्डर होगा वहां पर क्या होगा? एक सिस्टम होगा, सिविक्स होगा। एंड दिस वॉज द आइडिया ऑफ वॉट यू कैन से इनलाइटेंड डेस्पोटिज्म। तो आज मैं यहां पे क्लास खत्म कर रहा हूं और कल इसको करूंगा, अगले चैप्टर को भी करूंगा। कोई डाउट है तो जल्दी से पूछो या कमेंट जरूर करो। दिस इज माय पर्सनल सजेशन टू यू, प्लीज प्लीज कमेंट एंड मेक सजेशंस ओवर देयर सो दैट इन नियर फ्यूचर आई कैन डू इन ए बेटर स्टफ, आई कैन डू इन ए बेटर वे टू अंडरस्टैंड, टू मेक योर अंडरस्टैंडिंग वेरी स्ट्रांग। थैंक यू।